हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल तोड़म ताड़ में। क्या आपकी वॉशिंग मशीन स्लो चलती है? वॉश मोटर लोड नहीं लेती है? दोस्तों, सबसे पहले वॉशिंग मशीन मेंस प्लग से अनप्लग कीजिए, बैक कवर खोलिए। वॉशिंग मशीन के अंदर में मेनली स्पिन मोटर और वॉश मोटर, एक कैपेसिटर कनेक्ट किया रहता है उसमें। ये स्पिन मोटर में जा रही है, वॉश मोटर का कनेक्शन है। ये वायरिंग को बंच करके रखा हुआ है पॉलीथीन में ताकि वाटरप्रूफ रहे। ये दोस्तों ये है कैपेसिटर, इसको हम अनमाउंट करेंगे। ये ब्रेस फिटिंग से इंसर्ट किया होता है, इसको आप इजीली अनमाउंट कर सकते हैं। एल्यूमिनियम केसिंग में ये 2-in-1 कैपेसिटर है दोस्तों। 9.5 माइक्रोफेरेड एंड प्लस 4 माइक्रोफेरेड। 9.5 माइक्रोफेरेड जाएगा आपको वॉश मोटर में एंड 4 माइक्रोफेरेड स्पिन मोटर में। ये 2-in-1 कैपेसिटर है टिपकॉन में एक आता है ये। आइए शॉर्ट में आपको इसका कनेक्शन डायग्राम समझाता हूँ। दोस्तों, ये है सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का कनेक्शन डायग्राम। जैसे कि आप इसमें देख सकते हो, वॉश मोटर, स्पिन मोटर, सेफ्टी स्विच, बजर, वॉश टाइमर, कैपेसिटर, इनका कनेक्शन कैसे किया है बताया गया है। इसमें देखिए वॉश मोटर एंड स्पिन मोटर में कॉमन कैपेसिटर कनेक्ट किया हुआ है, जिसमें से 4 कनेक्शंस निकलते हैं। रेड एंड ब्लू, RD और BL लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए। ये रेड एंड ब्लू वॉश मोटर को जाती है एंड रेड एंड ब्लू विथ वाइट स्ट्रिप, ये 2 वायर जो है वो स्पिन मोटर को जाती है। दोस्तों, ये कैपेसिटर स्टेटर एंड रोटर वाइंडिंग के बीच में लगाया रहता है दोनों मोटर के, जिससे दोनों वाइंडिंग्स री एनर्जाइज होती है और रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है। उसकी वजह से मोटर को घूमने के लिए एनर्जी मिलती है। तो जैसे ही टाइम जाता है ये कैपेसिटर ख़राब हो जाता है और इसको रीएनर्जाइज करने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाती है और मोटर स्लो घूमने लगती है। तो इसकी वजह से ये जनरली प्रॉब्लम आता है मोटर स्लो घूमने का। तो ये टाइम पे कैपेसिटर चेंज करने से ये प्रॉब्लम आपकी रिजॉल्व हो जाती है। दोस्तों, ये पॉलीथीन को हटा के हमने वायरिंग फ्री कर लिया है ताकि कैपेसिटर को हम लोग आसानी से डिस्कनेक्ट कर पाए। दोस्तों, एक कैपेसिटर को हमने वायरिंग से अलग कर दिया है। आइए मैं आपको नया कैपेसिटर दिखाता हूँ जिसे मैंने ऑनलाइन ख़रीदा हुआ है। दोस्तों, ये नया कैपेसिटर है। ये टिपकॉन का 9.5 प्लस 4 माइक्रोफेरेड सेम रेटिंग का कैपेसिटर है जो हमारा ओल्ड कैपेसिटर का रेटिंग है। ये PVC केसिंग की वजह से शॉक प्रूफ है। इसे मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा है। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। दोस्तों, ये रेड एंड ब्लू वायर्स आप देख रहे हैं, जैसे कि हमने वायरिंग डायग्राम में देखा हुआ था। रेड एंड ब्लू वायर्स विथ वाइट स्ट्रिप एंड
रेड एंड ब्लू, ओनली रेड एंड ब्लू। तो ये रेड एंड ब्लू विथ वाइट स्ट्रिप जाएंगे स्पिन मोटर को, एंड रेड एंड ब्लू जाएंगे वॉश मोटर को। दोस्तों, ये कैपेसिटर हमने अभी कनेक्ट किया हुआ है। जॉइंट्स को भी इंसुलेशन टेप से कवर कर लेते हैं ताकि शॉर्ट सर्किट का या फिर शॉक का कोई खतरा ना रहे। दोस्तों, वायरिंग को अच्छे से बंचिंग करके पॉलीथीन में उसको सिक्योर कर लेते हैं। कैपेसिटर को पहले ऐसा माउंट करते हैं, और फिर देखते हैं सप्लाई ऑन करके। दोस्तों, कैपेसिटर कनेक्शन हमारा कंप्लीट हो गया है, माउंटिंग कर दिए है। चलिए देखते हैं मशीन की स्पीड। दोस्तों, अभी बिल्कुल सही चल रही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो, नई जानकारी के साथ।